बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज हम बनाने जा रहे हैं डेरा इस्माइल ख़ान की एक ख़ास डिश जिसे सोबत कहा जाता है। इसे आप सरीद भी कह सकते हैं। सरीद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंदीदा ग़ज़ा थी। उस शोरबे के अंदर एक रुमाली रोटी मिक्स करके खाई जाती है। तो सोबत बनाने के लिए हमें चाहिए देसी मुर्गी 2 kg। देसी मुर्गी ज़िबा करके हमने इसकी स्किन नहीं उतारनी, स्किन के साथ ही इसको पकाया जाएगा तो इसका टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आएगा। 2 किलो मुर्गी के लिए जो हमने प्याज इस्तेमाल किया है 400 ग्राम, टमाटर 1 पाव, ऑयल आधा लीटर इस्तेमाल होगा। ये एक मिक्सचर हमने बनाया हुआ है। इसमें 1 टीस्पून लहसुन, 5 सब्ज़ मिर्चें और आधा टीस्पून धनिया है पिसा हुआ। इस सारी चीज़ों को हमने मिक्स करके एक पेस्ट तैयार कर लिया है। 1 टीस्पून गरम मसाला, आधा टीस्पून नमक, 1.5 टीस्पून सुरख मिर्च का पाउडर और आधा टीस्पून सुरख मिर्च कुटी हुई। ये चीज़ें इस्तेमाल होंगी इस सारी सरीद का के लिए या सोबत के लिए जो सालन तैयार करना है ये उसके लिए इस्तेमाल होंगी। और इसमें जो बाद में हम पानी इस्तेमाल करेंगे तकरीबन 4 गिलास पानी इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इससे ज़्यादा भी इस्तेमाल हो सकता है। 1 गिलास 2 बंदों के लिए इस्तेमाल किया जाता है। प्याज ऑयल में शामिल कर दिया है। अभी हम प्याज को उस वक्त तक पकाएंगे जब तक प्याज ब्राउन हो जाएंगे। प्याज हमारा ब्राउन हो गया। इतना ही ब्राउन करना है, बिल्कुल ब्लैक नहीं करना और लाइट ब्राउन भी नहीं करना। तो अभी हम इसके अंदर टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर को अच्छी तरह मिक्स करने के बाद हम इसके ऊपर ढकना दे के इसको 5 से 6 मिनट के लिए पकाएंगे ताकि टमाटर थोड़ा नरम हो जाए। कवर करके इसको 5 से 6 मिनट के लिए हम पकाएंगे। टमाटर हमारा सॉफ्ट हो गए। अभी हम सुरख मिर्च पाउडर और कुटी हुई लाल मिर्च दोनों ऐड कर देंगे और इसको 3 से 4 मिनट के लिए पकाएंगे। मिर्च को हमने 3 से 4 मिनट के लिए पका लिया है। अभी हम चिकन इसके अंदर ऐड करेंगे। चिकन को हमने बड़े बड़े पीसेस में काटा है। इसके पीसेस हमने छोटे नहीं किए हैं और इसकी स्किन भी इसके साथ मौजूद है। अभी हम इसको तकरीबन 30 से 35 मिनट के लिए इसको पकाएंगे, इसकी भुनाई करेंगे। ज़रूरत पड़ने पर थोड़ा थोड़ा पानी भी लगाते जाएंगे और उस वक्त तक इसको भुनेंगे जब तक चिकन तकरीबन 80% नरम ना हो जाए। चिकन को भुनाई करने से पहले हम थोड़ी देर के लिए ढाँप देंगे, 2 से 3 मिनट या 4 मिनट के लिए, ताकि चिकन अपना सारा पानी रिलीज़ कर दे। उसके बाद इसकी हम भुनाई करेंगे 30 से 35 मिनट के लिए। मुर्गी को पानी लगाते लगाते हमने अच्छी तरह से भून लिया है। अभी मुर्गी तकरीबन 80% तक गल चुकी है, 80-90% तक। तो इसके लिए हमें 50 मिनट लगे हैं, जो कि बहुत ज़्यादा टाइम है। अगर आप समझते हैं कि आपके पास टाइम कम है, आप जल्दी पकाना चाहते हैं, या आपके इलाके में आप समझते हैं कि मुर्गी बग़ैर प्रेशर कुकर के नहीं गल सकती, तो आप मुर्गी की भुनाई करने से पहले, मसाले में भुनाई करने से पहले आप इसको प्रेशर कुकर में गला लें। मुर्गी में आप 4 गिलास पानी डालें और 20 से 25 मिनट में आपकी मुर्गी का गोश्त गल जाएगा। प्रेशर कुकर में पकाते हुए आपने इसमें नमक शामिल नहीं करना है।
उस वक्त तक पका लें जब तक मुर्गी अच्छी तरह से गल ना जाए। उसके बाद आपको इसको मसाले के अंदर डालें और फिर कम से कम 10 से 12 मिनट के लिए भूनें, क्योंकि इसकी भुनाई बहुत ज़रूरी है। भुनाई में ही इसका असल टेस्ट निकलता है। हमारी भुनाई मुकम्मल हो चुकी है, गोश्त गल चुका है। अभी हम इसके अंदर बाकी मसाले डालेंगे। ये वो मसाला है जो हमने पेस्ट एक तैयार किया था, सब्ज़ मिर्च, अदरक और सब्ज़ मिर्च, लहसुन और खुश्क धनिया से, ये हम शामिल कर देंगे। और गरम मसाला हम आधा शामिल कर देंगे, आधा भी शामिल करके इसको पकाएंगे और आधा फिर आखिर में शामिल करेंगे। और इस स्टेज पे हम इसमें नमक भी शामिल कर देंगे। ये सारी चीज़ें डाल के हम इसको 2-1 मिनट के लिए मिक्स करेंगे, पकाएंगे और उसके बाद हम इसके अंदर पानी ऐड कर देंगे। हम सादा पानी ऐड करेंगे। अगर आप प्रेशर कुकर में पकाते हैं तो जो पानी आपके पास बच जाता है वो पानी ज़ाया नहीं करना, वो यखनी होगी मुर्गी की, वही पानी आपने इसके अंदर ऐड करना है। हमारी भुनाई मुकम्मल हो चुकी है। अभी हम इसके अंदर पानी ऐड करेंगे, 6 गिलास पानी हम डालेंगे। अभी हम इसको पानी डालने के बाद 2 से 3 मिनट के लिए पकाएंगे तो ये तैयार है। बस अभी ये हमारा सालन तैयार हो चुका है सोबत के लिए। अभी हम फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसके अंदर आधा जो गरम मसाला हमने बचाया था वो गरम मसाला इसके ऊपर डाल के इसको बंद करके रख देंगे। अभी हमने इसके बाद इसके लिए रुमाली रोटी या इसको मांडा भी कहते हैं वो तैयार करेंगे। सोबत के लिए जो रोटी बनाई जाती है उसको रुमाली रोटी कहते हैं। बहुत बारीक रोटी बनाई जाती है। इसके लिए फ़ाइन आटा इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप चाहते हैं कि कंप्लीट फ़ाइन आटा इस्तेमाल ना करें तो 50% फ़ाइन आटा और 50% नॉर्मल गंदम का आटा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन आमतौर पर इसके लिए फ़ाइन आटा ही इस्तेमाल किया जाता है। तो 2 किलो फ़ाइन आटा हमने लिया है। इसमें हम नमक डालेंगे 1 टेबल स्पून और इसको पानी डाल के गूंद लेंगे। आटे की कंसिस्टेंसी ये आमतौर पर जो रोटी के लिए सख्त आटा बनाया जाता है ये उस तरह से नहीं होगा, ये थोड़ा सा नरम बनाया जाएगा। आटा हमारा तैयार हो गया, ये आप इसको देख सकते हैं। बहुत सख्त नहीं है और ना ही बहुत नरम है, और दरमियाना सा होता है, थोड़ा सा नरम। इससे फिर बारीक रुमाली रोटी तैयार होती है। अभी इसको कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये अच्छी तरह से सेटल हो जाए। इसके बाद इससे हम रोटी तैयार करेंगे। ये रोटी बनाने के लिए पेड़े हमने तैयार कर लिए हैं। जो आमतौर पे होटलों में रोटी बनती है वो बड़े साइज़ की बनती है, बड़े तवे के ऊपर। तो अगर वो बड़े साइज़ की रोटी हमने बनानी हो तो टोटल 2 किलो आटे से 12 पेड़े तैयार होंगे। हमने 11 बड़े पेड़े तैयार कर लिए हैं और 3 पेड़े हमने बिल्कुल छोटे, घर के अंदर छोटे तवे के ऊपर पकाने के लिए बनाए हैं। तो हम छोटे तवे के ऊपर भी आपको बना के दिखाएंगे और बड़े साइज़ की रोटी, रुमाली रोटी भी आपको बना के दिखाएंगे। तो पेड़े हमने जब तैयार कर लिए हैं तो इनके ऊपर एक मोटा कपड़ा डाल के 15 मिनट के लिए हम इसको सेटल होने के लिए रख देंगे। 15 मिनट के बाद फिर ये रोटियां बनाएंगे। कमर्शियल लेवल पे या होटलों के अंदर एक ख़ास किस्म का तवा इस्तेमाल किया जाता है। ये दरमियान से ऊंचा होता है और साइडों से नीचे बारीक होता है और इसके अंदर आगे इसमें जो आग जलाई जाती है वो ज़्यादा आग होनी चाहिए, क्योंकि रोटी बहुत पतली होती है और पतली रोटी को हल्का सा पकाना होता है और वो तैयार हो जाती है। वही बारीक रुमाली रोटी हम नॉर्मल तवे के ऊपर घर के अंदर भी बना सकते हैं।
ये हमने घर वाले तवे पे छोटी रोटी भी बना दी है। ये भी बहुत बारीक होनी चाहिए, मोटी नहीं बनानी। तो ये ज़रूरी नहीं कि उस बड़े तवे पे तैयार की जाए, घर वाले छोटे तवे पे भी तैयार की जा सकती है। ये हमारी बड़े वाली रुमाली रोटी तैयार हो गई है। इसका साइज़ आप इस चीज़ से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये तकरीबन इतनी बड़ी, ठीक है, 1.5 पौने 2 फुट की ये रोटी है और इतनी बारीक है कि अगर आप इसको पूरी को हाथ में डालें तो ये इस तरह से आ जाती है। सालन में से हमने कुछ पीसेज निकाल लिए हैं, लेग पीसेज हैं 4, और इधर हमने बेसन का एक बैटर तैयार कर लिया है। बहुत गाढ़ा भी नहीं होना चाहिए और बिल्कुल पानी जैसा भी नहीं होना चाहिए। कंसिस्टेंसी कितनी होनी चाहिए आप देख रहे हैं, ताकि हल्की हल्की इसके ऊपर कोटिंग हो जाए। बहुत मोटी कोटिंग भी ना हो और ऐसे भी ना हो कि इसके साथ बिल्कुल चिपके भी ना। तो बेसन की कोटिंग करके इसको हम ऑयल के अंदर फ्राई कर लेंगे। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, अगर आप नहीं भी करते तो कोई मसला नहीं, लेकिन अगर मेहमानों को अपने सोबत की दावत देनी है तो इस तरह से इसको बेसन के साथ कोट करके फ्राई करके जब ट्रे भरी हुई के ऊपर रखेंगे तो ये ज़्यादा खूबसूरत नज़र आएगा। अभी हम सोबत की फाइनल स्टेज की तरफ जाएंगे। रोटी को हमने इस तरीके से तोड़ लिया है, इसके छोटे और लंबे पीसेस इस तरह से कर लिए हमने। तो एक बर्तन के अंदर हम इसको डालेंगे और इसके ऊपर फिर हम सालन और बाकी चीज़ें डालेंगे। सबसे पहले हम इसके अंदर सिर्फ शोरबा डालेंगे। शोरबा डाल के इसको साथ साथ थोड़ा सा मिक्स करते जाएंगे ताकि शोरबा नीचे तक पहुंच जाए। इसके अंदर इतना सारा शोरबा डालना है कि पूरी की पूरी रोटी अच्छी तरह से गीली हो जाए, लेकिन ज़्यादा शोरबा भी नहीं डालना कि फालतू फिरता रहे। ये इसकी सारी चिकनाई हमने अलग कर ली थी और शोरबा से रोटी को गीला करने के बाद थोड़ी सी चिकनाई जो उसकी तरी थी सालन की, वो तरी ऊपर थोड़ा सा डाल देंगे। अभी हम थोड़ा सा सैलेड इसके अंदर डालेंगे, जिसमें आप अपनी मर्ज़ी का सैलेड डाल सकते हैं। प्याज भी डाल सकते हैं, खीरा भी डाल सकते हैं, टमाटर भी डाल सकते हैं। जो चीज़ आपने डालनी है वो आप, जो चीज़ आपको पसंद है वो आप डाल सकते हैं। सब्ज़ मिर्च भी डाल सकते हैं। अभी हम चिकन जो थोड़ा सा बेसन से कोट करके फ्राई किया था, इसको हम इसके ऊपर रख देंगे। क्योंकि चिकन को हमने बेसन लगा के बेसन की कोटिंग करके इसको फ्राई किया है, तो इसके अंदर उतनी शाइन नहीं है। तो इसको थोड़ा सा मज़ीद शाइनी बनाने के लिए थोड़ी सी तरी और शोरबा इसके ऊपर डालेंगे, तो ये मज़ीद शाइन करने लग जाएगा और खूबसूरत भी लगेगा।
तो ये तैयार है हमारी सोबत। ये हमने एक डिश 2 आदमियों के लिए तैयार की है, इसलिए इसके अंदर पीस भी 2 शामिल किए हैं।